हेलो डियर स्टूडेंट्स, टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस ए न्यू चैप्टर ऑफ हिस्ट्री दैट इज न्यू क्वेश्चन एंड आइडियाज. वी हैव ऑलरेडी डिस्कस द प्रीवियस चैप्टर दैट इज किंग्स किंगडम्स एंड अर्ली रिपब्लिक. डियर स्टूडेंट, थ्रू दिस चैप्टर वी केम टू नो अबाउट द वर्णा सिस्टम that has been determined by the Brahmins. Brahmins divided the society into four varnas. These are our Brahmins, Akshatriya, Vaishyas and the Shudras. So these are the four varnas. As the different varnas, they have to do the different types of the tasks according to their category. According to these varnas, Brahmins were considered as the superior and they have the different types of the amenities and privileges at that time. So, as you are aware, the main task of the Brahmins to do sacrifice and rituals and they read the Vedas. The Akshatriyas, they protect the people. Vaishyas, they are involved in the trade. And Shudras, they have to serve all these three varnas. So with the passage of time, what happened? Most of the privilege has been taken by the Brahmins. So Akshatriyas, as they were involved in the protection of the people, they are not getting such types of the status as the Brahmin has. In the same manner, the Vaishyas, as they are involved in the trade, they did the trade for away far away lands, and with the passage of time they became rich. As they became rich, still they not get such types of the position at the Brahmins have, and Shudras, they are always exploited by these three varnas. So nobody is satisfied with this Vedic system. So the people, they started to questions on the Vedic rituals, whether they have to do it or not. So with the passage of time, there are certain ideas came in the minds of the different people, and some ideas converted into the religion. So in this chapter, we are going to discuss about these different questions and ideas. This chapter is divided into four parts. The very first is Buddhism, second is our Jainism, third is our Upanishad, and fourth is our Sangha, monastery and ashram system. So very first we will discuss about the Upanishad, then we will discuss about the Buddhism and Jainism, then at the end we will discuss about the Sangha, monastery and ashram system. So first of all, we are going to discuss about the Upanishad. The word Upanishad is a combination of three syllables, that is Upa, Ni and Shad. Here Upa means near, Ni means down, Shad means to sit. In this way, Upanishad means to sit at the feet of guru or teacher to receive the teaching. Or in simple word, we can say that the literally meaning of the Upanishad is approaching and sitting near the guru to gain education or to gain knowledge. So our Upanishad, they were just the teaching. They were just as the conversation between the student and the teacher. Mainly, we recognize the 108 Upanishad, but among them, only 11 are considered to the main Upanishad. As Upanishad were the dialogues between the teachers and the student, with the passage of time, they also written in the forms of the book. So there were several questions that has been raised by the Upanishadic thinker. Mainly there were three questions that has been raised by the Upanishadic thinker.
The very first is that they wanted to know about life after death. वो ये जानना चाहते थे कि क्या इस जीवन के बाद इस जीवन के बाद यानी कि ये जो हमको जीवन मिला है जब हमारी मृत्यु हो जाएगी तो क्या मृत्यु के बाद भी कोई जीवन होता है. Is there any life after death? They want to get this answer. Dear student, maybe you are thinking at this time that is there any birth system, is there any life system after the death, because these are the philosophical question. Philosophical questions are those questions that is based on the deep thinking. Maybe it is not your age to think in this way, because these are the philosophical things, and if we want to gain knowledge according to philosophy, we need need a lot of time in that. So the very first question that has been raised by the Upanishadic thinker is there any life after death? The second question that has been raised by the Upanishadic thinker is that why sacrifice should be performed. As you are aware, in the Vedic period there were many sacrifices work that has been done by the Brahmins people. So the Upanishadic thinker raised a question on the Brahmins that why sacrifice should be performed, ki humko jo hai sacrifice kyon karne chahiye, what is the importance of these. And third question that has been raised by the Upanishadic thinker is there is something permanent in the universe that would last even after the death. वो ये कहते थे कि हो सकता है कि इस संसार में कोई चीज परमानेंट हो, स्थाई हो, जो है मृत्यु के बाद भी रहती है. यानी कि इस संसार में कुछ ऐसा विद्यमान है, ऐसा अवेलेबल है, ऐसा स्थाई है जो मृत्यु के बाद भी रहता है. They called it as the आत्मा और इंडिविजुअल सोल. उन्होंने इस चीज को, इस परमानेंट चीज को, इस परमानेंट वस्तु को जो है आत्मा का नाम दिया, या इंडिविजुअल सोल, व्यक्ति की जो आत्मा होती है उसका नाम उन्होंने दिया. जैसे आपने श्रीमद् भगवत गीता में भी पढ़ा होगा और भगवान श्री कृष्ण जी ने भी यही उपदेश दिया है कि आत्मा जो होती है वो अजर अमर होती है. अजर यानी कि दैट इज नॉट डिस्ट्रॉयेबल, जिसको डिस्ट्रॉय नहीं किया जा सकता, और अमर इमोर्टल यानी कि जिसकी कभी मृत्यु नहीं होती. यानी कि हमारा जो ये शरीर है ये नष्ट हो जाएगा, एक दिन हमारी मृत्यु हो जाएगी और हमारे शरीर से आत्मा निकल जाएगी, इंडिविजुअल सोल निकल जाएगी, क्योंकि आत्मा अजर अमर होती है और उसके बाद वो आत्मा जो है किसी दूसरे शरीर को धारण कर लेगी. ऐसा जो है उपनिषदिक थिंकर मानते हैं. एंड द ब्रह्मा और द यूनिवर्सल सोल. और वो ये भी मानते हैं कि इंसान की जो आत्मा होती है वो यूनिवर्सल सोल, परमात्मा का अंश होती है. दे बिलीव दैट अल्टीमेटली बोथ द आत्मा एंड द ब्रह्मा यूनिवर्सल सोल आर द सेम. वो ये कहते हैं कि आत्मा और परमात्मा यानी कि हम इंसान और भगवान एक ही होते हैं. हम इंसान जो हैं उस भगवान का जो है अंश है, उस भगवान का एक हिस्सा है, और जब हमारी मृत्यु हो जाती है तो हमारी आत्मा उस परमात्मा में विलीन हो जाती है, उस परमात्मा में मिल जाती है. इफ एनीबडी नेगलेक्ट द इंडिविजुअल सोल, अगर कोई किसी मनुष्य का अपमान करता है, किसी की आत्मा को दुखाता है, एक्चुअली ही सी नेगलेक्ट द यूनिवर्सल सोल, तो वो जो है भगवान को ठेस पहुंचाता है, वो भगवान का अपमान करता है. इसलिए हमें कभी किसी की भी आत्मा को नहीं दुखाना चाहिए. तो इस प्रकार से जो उपनिषदिक थे उन्होंने ये तीन क्वेश्चन जो हैं वो राइज आपके किए. तो उपनिषद स्टेट दैट इंडिविजुअल सोल कैन यूनाइट द यूनिवर्सल सोल. वो ये कहते थे कि मनुष्य की जो आत्मा है वो भगवान के साथ, परमात्मा के साथ मिल सकती है बाय डूइंग राइट कर्माज, अगर हम अच्छे कर्म करें. इन दिस वे अगर हमारी आत्मा परमात्मा से मिल जाएगी, इन दिस वे क्या होगा, he or she can attain moksha, तो हमको मोक्ष की प्राप्ति हो जाएगी. मोक्ष means to get right from the birth and rebirth system, यानी कि जब आप जीवन और मृत्यु के चक्कर से बच जाते हैं, जन्म और पुनर्जन्म के चक्कर से जब आप बच जाते हैं, यानी कि आपका बार बार जन्म
नहीं होता, आपको बार बार दुखों की प्राप्ति नहीं होती, तो उसको हम मोक्ष की प्राप्ति कहते हैं। और अगर किसी ने मोक्ष की प्राप्ति करनी है तो उसको अच्छे कर्म करने होंगे। दे बिलीव दैट देयर आर थ्री मेथड टू अचीव मोक्षा। और उन्होंने कहा है कि अगर मोक्ष को प्राप्त करना है तो हमको तीन मार्ग अपनाने होंगे। द वेरी फर्स्ट इज कर्म मार्ग, यानी कि हमको कर्म मार्ग, कर्म मार्ग मीन्स द वे ऑफ गुड डीड्स, यानी कि हमको जो है हमेशा अच्छे कर्म करने चाहिए, किसी का हृदय नहीं दुखाना चाहिए, किसी को हर्ट नहीं करना चाहिए, किसी के साथ चोरी करना, झूठ बोलना या कोई भी गलत कार्य है जो समाज के नियमों के विरुद्ध हो वो हमको नहीं करना चाहिए। दूसरी बात उन्होंने कही ज्ञान मार्ग, द वे ऑफ ट्रू नॉलेज, हमारा जो ज्ञान है वो सच्चा होना चाहिए। ये नहीं कि आज आप जो है भगवान में विश्वास कर रहे हैं, कल कोई आपको कहेगा कि भगवान नहीं है तो आप जो है विश्वास करना छोड़ देते हैं। कोई का आपको कहेगा कि मूर्ति की पूजा करो, आप मूर्ति पूजा करनी शुरू कर देते हैं। कोई आपको कहेगा कि अगर भगवान को प्राप्त करना है तो फास्ट रखो, आप फास्ट रखना शुरू कर देते हैं। नहीं, आपको जो है भगवान के बारे में जो है ट्रू नॉलेज होना चाहिए। आपको हमेशा अपने मन की बात सुननी चाहिए, जो आपका मन भगवान के प्रति कहता है आपको उसमें विश्वास करना चाहिए। आपका जो ज्ञान है वो आपका सही होना चाहिए। और लास्ट इन्होंने बताया भक्ति मार्ग, भगवान की भक्ति करनी चाहिए, द वे ऑफ डिवाइन डिवोशन, हमको भगवान की भक्ति करनी चाहिए, भगवान का नाम मेडिटेट करना चाहिए, ऐसे ही हम जो है मोक्ष को प्राप्त कर सकेंगे। तो उपनिषद में जो है मोक्ष प्राप्ति के लिए तीन मार्ग बताए गए हैं, कर्म मार्ग, ज्ञान मार्ग और भक्ति मार्ग। तो ये क्वेश्चन जो है आपके उपनिषदिक थिंकर्स ने आपके रेज किए और ये मोक्ष प्राप्ति की बात उन्होंने बताई। इसके बाद आपका आता है बुद्धिज्म, जो आपका बुद्धिज्म है, बुद्धिज्म आपका एक रिलीजन है। जब लोगों को वैदिक धर्म ठीक नहीं लगा तो लोगों जो है दूसरी विचारधारा की ओर गए, तो आपकी वो विचारधारा धीरे धीरे जो है दीज कन्वर्ट इंटू द रिलीजन। तो दो धर्म आपके मेन बने थे, एक है आपका बुद्धिज्म और सेकंड है आपका जैनिज्म। फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल डिस्कस अबाउट द बुद्धिज्म। जो बुद्धिज्म है बेटा आपका, द बुद्धिज्म इट वॉज फाउंडेड बाय द लॉर्ड बुद्धा और महात्मा बुद्धा, सिद्धार्था, उनका बचपन का नाम जो था वो सिद्धार्थ आपका। द बुद्धिज्म वॉज फाउंडेड बाय द गौतम बुद्धा, जो बुद्धिज्म है वो आपका जो है गौतम बुद्धा के द्वारा आपका जो है इस्टेब्लिश किया गया अबाउट 2500 ईयर एगो, तकरीबन जो है 2500 साल पहले। द रियल नेम ऑफ बुद्धा वो सिद्धार्थ गौतम, उनका जो असली नाम था वो सिद्धार्थ गौतम था। ही वॉज बोर्न इन 563 BC इन लुम्बिनी फॉरेस्ट नियर कपिल वस्तु इन द फुटहिल्स ऑफ नेपाल। उनका जन्म जो है 563 BC लुम्बिनी में आपका हुआ, जो नेपाल की फुटहिल्स के पास, यानी कि नेपाल की पहाड़ियों के आसपास आपका था। ही वॉज अ अक्षत्रिय प्रिंस, वो जन्म से जो है अक्षत्रिय थे। हिज फादर सुधोदना वॉज द हेड ऑफ द शाक्य गणा, और उनके जो फादर थे वो शाक्य गण से बिलोंग करते थे। हिज मदर वॉज महामाया, उनकी मदर का नाम महामाया था, हु पास्ड अवे व्हेन ही वॉज जस्ट 7 years old, जब वो केवल 7 days old, जब वो केवल 7 दिन के थे तो उनकी माता का देहांत हो गया। एट द एज ऑफ 19 सिद्धार्था मैरिड टू अ ब्यूटीफुल प्रिंसेस नेम यशोद्रा, जब वो 19 वर्ष के हुए तो उनका जो है एक प्रिंसेस यशोद्रा के साथ विवाह हुआ। आफ्टर दे हैड ए सन नेम राहुल, उनके बाद उनको एक पुत्र प्राप्ति हुई जिनका नाम राहुल था। When he was 29, जब वो 29 ईयर के हुए, left the comfort of his home in search of highest spiritual knowledge, उन्होंने ज्ञान प्राप्ति के लिए अपने घर का, अपने सुखों का त्याग कर दिया। After 7 years, Siddhartha attained enlightenment while meditating under a peepal tree at Bodh Gaya in Bihar. तो तकरीबन 7 सालों तक उन्होंने जो है एक पीपल के वृक्ष के नीचे बैठकर जो है मेडिटेशन किया और 7 साल के बाद उनको ज्ञान की प्राप्ति हुई। ही नाउ बिकेम बुद्धा, और जब उनको ज्ञान की प्राप्ति हुई
तो उनको जो है बुद्धा कहा जाने लगा। बुद्धा का मतलब होता है वाइज मैन, यानी कि जिसको ज्ञान की प्राप्ति हो जाती है। ही डिलीवर्ड हिज फर्स्ट प्रीचिंग और सैरमन एट सारनाथ नियर वाराणसी इन यूपी। उन्होंने सबसे पहला जो अपना धार्मिक उपदेश दिया वो आपका जो है वाराणसी के पास सारनाथ नामक स्थान पर दिया। ही डिवोटेड द रेस्ट ऑफ हिज लाइफ टू प्रीच द पीपल, और उन्होंने तकरीबन अपना सारा जीवन जो है उसके बाद जो है लोगों को जो है उपदेश देने में निकाल दिया। ही मूव फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर टू प्रीच द स्टूडेंट टू प्रीच द पीपल और टू गिव हिज स्पिरिचुअल आइडियाज टू द पीपल। ही पास्ड अवे एट द एज ऑफ 80 इन 483 BC एट कुशीनारा इन यूपी, और 80 वर्ष की आयु में उनका जो है कुशीनारा नामक स्थान पर देहांत हो गया। अब जब बुद्धा को जो है ज्ञान की प्राप्ति हुई तो उन्होंने अपना ज्ञान कैसे दिया लोगों को? उन्होंने अपना ज्ञान, अपना जो नॉलेज उनको हुआ उसके बारे में उन्होंने जो है ज्ञान दिया, और वो ज्ञान क्या था? बुद्धा टोट दैट लाइफ इज फुल ऑफ सफरिंग एंड अनहैप्पीनेस। बुद्धा ने ये कहा कि जो जीवन है वो दुखों से और अनहैप्पीनेस, आपकी अप्रसन्नता से भरा पड़ा है। द कॉज ऑफ सफरिंग, जो हमको दुख होते हैं, इज ह्यूमन क्रेविंग एंड डिजायर, वो मनुष्य की क्रेविंग, क्रेविंग का मतलब होता है अनसेटिस्फाइड डिजायर, यानी कि हमारी वो इच्छाएं जो पूरी नहीं होती। तो जो इच्छाएं हमारी पूरी नहीं होती उनको हम क्रेविंग्स का नाम देते हैं। जब हमारी इच्छाएं पूरी नहीं होती तो हमको दुख होता है, हम सफर करते हैं। विच ऑफन कैन नॉट बी फुलफिल्ड, जो हमारी इच्छाएं पूरी नहीं होंगी तो हमको जो है दुख होता है। इफ वी गेट वट वी वॉन्ट वी आर नॉट सेटिस्फाइड, यानी कि अगर हम जो है जिस चीज की प्राप्ति के लिए हम इच्छा रखते हैं अगर वो हमको प्राप्त ना हो तो हमको दुख होता है। लॉर्ड बुद्धा कॉल्ड इज तन्हा और थ्रस्ट। लॉर्ड बुद्धा ने इन क्रेविंग्स को, इन इच्छाओं को जो है थ्रस्ट, मनुष्य की प्यास या तन्हा का नाम जो है दिया। सफरिंग कैन बी एंडेड बाई ओवरकमिंग डिजायर, अगर आप अपनी इच्छाओं पर कंट्रोल कर लें, अगर आप अपनी इच्छाओं पर नियंत्रण कर लें तो आप अपने जीवन से दुखों को हटा सकते हैं। और लॉर्ड बुद्धा ने कहा भी है, इफ वी वॉन्ट टू गेट राइट फ्रॉम दीज सफरिंग वी हैव टू अडॉप्ट मॉडरेशन इन एवरीथिंग, हर एक चीज में हमको जो है मॉडरेशन को अपनाना होगा। जो चीजें हमारे पास हैं उन्हीं में हमको खुश रहना होगा। अगर हम जो है ज्यादा चीजों की इच्छा करेंगे तो वो हमारे लिए दुख का कारण जो है बनती है। टू एंड डिजायर एंड हैंस सफरिंग एंड टू गेट फ्रीडम फ्रॉम दी साइकिल ऑफ बर्थ एंड डेथ एंड रीबर्थ, यानी कि उन्होंने भी उपनिषद की तरह मोक्ष की बात कही है कि अगर आप इस जीवन, मृत्यु और पुनर्जन्म के चक्कर से बचना चाहते हैं तो इन इच्छाओं का त्याग आपको करना ही होगा। और इसके लिए उन्होंने एट फोल्ड पाथ, आठ जो है मार्ग बताए हैं, उनको जो है इनको अगर व्यक्ति अपना लेता है तो उसको मोक्ष की प्राप्ति होती है, वो जीवन मृत्यु के चक्कर से बच जाता है। तो एट फोल्ड पाथ कौन से? वो आठ मार्ग थे जो महात्मा बुद्ध ने बताए। द वेरी फर्स्ट इज राइट बिलीफ, आपका जो विश्वास है वो राइट होना चाहिए, सही बातों पर आपका विश्वास होना चाहिए। ये नहीं कि किसी ने आपको भ्रमित कर दिया और आप उसी बात को मान लेंगे, नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए। आपका जो है विश्वास जो है वो बिल्कुल ही सख्त होना चाहिए, आपका स्ट्रॉन्ग बिलीफ, डिटरमाइंड, आपका फर्म बिलीफ आपका होना चाहिए। दूसरी उन्होंने बात कही राइट थॉट, आपके जो विचार हैं अच्छे होने चाहिए, गलत विचार आपके मन में नहीं आने चाहिए। राइट स्पीच, आप जो भी बात कहें, किसी से भी बात करें, जो भी कहें, बड़ा सोच समझ कर कहें, आपकी जो स्पीच है, आपकी जो बातें हैं वो बिल्कुल राइट होनी चाहिए। राइट एक्शन, आप जो भी कर्म करें वो अच्छे कर्म करें, अगर अच्छे कर्म करेंगे तो ही भगवान आपसे खुश होंगे और तभी आप मोक्ष की प्राप्ति को कर सकेंगे। अगर आप गलत कार्य करेंगे, झूठ बोलेंगे, चोरी करेंगे, पशुओं को तंग करेंगे, किसी दूसरे जीव को परेशान करेंगे तो आप जो है इस जीवन मृत्यु के चक्कर से नहीं बच सकते। ऐसे ही आपका राइट मीन्स ऑफ लाइवलीहुड, आपने अपनी आजीविका को कमाने के लिए, अपना जीवन यापन करने के लिए आपने अच्छे तरीके से ही अपने जीवन यापन को कमाना है, अपनी आजीविका को कमाना है।
ये नहीं कि आप जो है क्रेविंग्स में फंस जाओ, ज्यादा इच्छाएं पाल लो, ज्यादा इच्छाएं पालोगे तो दुख होगा और आप उनको जो है संतुष्ट करने की कोशिश करोगे, हो सकता है कि अच्छे कार्यों से आप उनको ना कर सकें तो आप गलत कार्य में इन्वॉल्व हो जाओगे। अगर आप गलत कार्य में इन्वॉल्व हो गए तो वो आपका राइट मीन्स ऑफ लाइवलीहुड नहीं होगा। राइट एफर्ट, आपको आप जो भी आपकी इच्छाएं हैं, कोई वस्तु आप प्राप्त करना चाहते हैं, कोई भी चीज आप, उसके लिए आप राइट एफर्ट करेंगे, उचित प्रयास करेंगे। राइट मेमोरी, आपने जो है आपकी श्रवण शक्ति जो है अच्छी होनी चाहिए। ये आप जो श्रवण शक्ति, जो याददाश्त आपको दुख देती है, उन बातों को आपको भूल जाना चाहिए और जो बातें आपको सुख प्रदान करती है उन बातों को आपको याद रखना चाहिए। राइट मेडिटेशन, और उस भगवान का जो है सही समय पर जो है मेडिटेशन करना चाहिए, श्रवण करना चाहिए। सो दीज वर दी एट फोल्ड पाथ दैट हैज बीन डिसाइड डिटरमाइंड सजेस्टेड बाय द लॉर्ड बुद्धा। दीज आर अवर राइट बिलीव, राइट थॉट, राइट स्पीच, राइट एक्शन, राइट मीन्स ऑफ लाइवलीहुड, राइट एफर्ट, राइट मेमोरी एंड राइट मेडिटेशन। एक्सेप्ट दिस, महात्मा बुद्धा ऑल्सो गिव प्रीच ऑफ द नॉन वायलेंस और द अहिंसा। ही सेड दैट पीपल शुड बी काइंड एंड रिस्पेक्ट द लाइव्स ऑफ द अदर इंक्लूडिंग एनिमल्स। यानी कि चाहे पशु भी हो, आपने उसका भी सम्मान करना है, आपने उसके जीवन का भी सम्मान करना है, क्योंकि जीवन जो है सबको जो है प्रिय होता है, डियर होता है। द रिजल्ट ऑफ अवर एक्शन और कर्मा अफेक्ट अस बोथ इन दिस लाइफ एंड द नेक्स्ट। यानी कि जो आप कर्म करेंगे वो आपको इस जीवन में भी प्रभावित करेंगे और आपका अगले जीवन में भी आपको प्रभावित करेंगे। गुड डीड्स आर रिवार्डेड एंड बैड डीड्स आर पनिश्ड। अगर आप अच्छे कर्म करते हैं तो भगवान आपको इनाम देगा, और अगर आप बुरे कर्म करते हैं तो भगवान आपको उसकी सजा भी देता है। लॉर्ड बुद्धा ऑल्सो स्ट्रेच ऑन दी मॉरल वैल्यू। लॉर्ड बुद्धा ने जो है मॉरल वैल्यू के ऊपर भी एम्फेसिस किया, सच एज ऑनेस्टी, व्यक्ति को ईमानदार होना चाहिए, नॉन वायलेंस, किसी दूसरे को नहीं सताना चाहिए, अहिंसा का पालन करना चाहिए, ओबीडियंस, आज्ञाकारी होना चाहिए, एंड रिस्पेक्ट फॉर एल्डर्स, और बड़ों की बात को मानना चाहिए, काइंडनेस, और हर एक जीव के प्रति दयालु होना चाहिए। तो ऐसी बातें जो है महात्मा बुद्ध जी ने बताई। एक्सेप्ट दिस, ही ऑल्सो एनकरेज टू थिंक फॉर themselves rather than to simply accept what he or anybody said. सबसे महत्वपूर्ण बात जो महात्मा बुद्ध जी ने बताई वो ये कही कि आपको अपने आप को जो है एडमिट करना चाहिए, आप क्या हो। ये नहीं कि कोई दूसरा आपको कहता है कि आप ये हो और आप उस बात को मान लें तो वो बात गलत हो जाती है। अगर कोई मेरे को आके ये कहता है कि मैं एक अच्छा व्यक्ति नहीं हूँ, तो बेटा वो मेरे को पता है कि मैं किस तरह का व्यक्ति हूँ। अगर कोई मेरे को ये कहता है कि मैं झूठ बोलता हूँ, तो बेटा वो मेरा अंतर्मन, मेरी आत्मा जानती है कि क्या मैं झूठ बोलता हूँ या नहीं बोलता हूँ। तो अगर कोई दूसरा बच्चा या कोई दूसरा व्यक्ति अगर आपके ऊपर नेगेटिव कमेंट कोई कर देता है तो आपको उसको एक्सेप्ट नहीं करना है। आपको अपने बारे में ज्ञान होना चाहिए कि आप वास्तव में क्या हो। सो सच टाइप्स ऑफ दी टीचिंग्स हैज बीन गिवन बाय दी लॉर्ड बुद्धा और महात्मा बुद्धा। एक्सेप्ट दिस, द सेकेंड रिलीजन दैट हैज बीन ऑल्सो स्टार्टेड इन दिस पीरियड ऑफ टाइम इज दी जैनइज्म। सो नाउ वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट दी जैनइज्म। वर्धमान महावीरा इज कंसीडर एज दी फाउंडर ऑफ जैनइज्म। वर्धमान जो महावीर हैं, लॉर्ड जो महावीर हैं, उनको जो है जैनइज्म का जो है संस्थापक माना गया है। ही वॉज दी 24 तीर्थंकर ऑफ दी जैनइज्म। तीर्थंकर का मतलब होता है बेटा टीचर। वो जैनइज्म के जो है 24th टीचर थे, 24th नंबर पे आते थे। बट ही कंसीडर एज दी फाउंडर ऑफ दी जैनइज्म बिकॉज ही गेव शेप टू दी आइडियाज ऑफ दी जैनइज्म। क्योंकि उन्होंने जो है जैनइज्म के विचारों को जो है एक शेप प्रोवाइड की थी, सही तरीके से फॉर्मुलेट किया था। लाइफ ऑफ महावीरा, महावीरा के बारे में मैं आपको ब्रीफ इंट्रोडक्शन देने जा रहा हूं। महावीरा वॉज बोर्न एट दी कुंदलग्रामा नियर वैशाली इन बिहार
इन 599 BC। जो महावीर जी थे वो कुंदल ग्राम में वैशाली के पास बिहार में 599 BC में पैदा हुए। ही वो जो अक्षत्रिय प्रिंस ऑफ लिच्वीज, वो लिच्वी के जो है अक्षत्रिय थे, यानी कि वो भी जन्म से जो है राजकुमार थे, अक्षत्रिय थे। दैट वॉज द पार्ट ऑफ वज्जी संगा, और वो वज्जी से बिलोंग करते थे। इन द लास्ट चैप्टर वी डिस्कस अबाउट द वज्जी संगा। हिज फादर सिद्धार्था वॉज हेड ऑफ द फेमस अक्षत्रिय क्लान। उनके फादर का नाम सिद्धार्थ था। हिज मदर त्रिशाला वॉज ए प्रिंसेस ऑफ लिच्वी। उनकी माता जी का नाम त्रिशाला था, जो लिच्वी की प्रिंसेस थी। ही वॉज ऑल्सो मैरिड अ गर्ल नेम यशोदा। उनकी भी जो है यशोदा नाम की राजकुमारी के साथ शादी हुई। एट द एज ऑफ 30 ही लेफ्ट होम इन सर्च ऑफ ट्रूथ। और जब वो 30 वर्ष के हुए तो ज्ञान प्राप्ति के लिए उन्होंने भी अपने घर का त्याग कर दिया। फॉर 12 ईयर ही लेड अ हार्ड एंड लोनली लाइफ। उसने जो है बिल्कुल हार्ड, कठोर और एकांत जीवन जो है जिया। देन वन डे वाइल मेडिटेटिंग, और जब एक दिन वो भगवान का स्मरण कर रहे थे, ही रियलाइज ट्रूथ, उनको ज्ञान की प्राप्ति हुई। ही वॉज नाउ कॉल्ड महावीरा और जीना। अब उनको जो है महावीरा और जीना, जीना जो है बेटा आपका जैन, जैन जो शब्द है वो जीना टर्म से लिया गया है। दैट मीन्स कॉन्करर, यानी कि जिन्होंने अपनी इच्छाओं के ऊपर जीत हासिल कर ली हो, उसको हम जीना कहते हैं, जैन कहते हैं। ही पास्ड अवे एट द एज ऑफ 72 एट पावापुरी नियर राजगृह बिहार, और 72 ईयर की एज में उनकी डेथ हो गई। सो व्हाट आर द टीचिंग्स ऑफ लॉर्ड महावीरा और महावीर जैना। द वेरी फर्स्ट टीचिंग ऑफ द लॉर्ड महावीरा इज पीपल मस्ट फॉलो वेरी स्ट्रिक्टली द रूल ऑफ अहिंसा और नॉन वायलेंस। लोगों को जो है बहुत स्ट्रिक्टली, कठोर रूप से नॉन वायलेंस को, अहिंसा को जो है अपनाना चाहिए। दिस मीन्स, अहिंसा का मतलब क्या होता है, नॉट हर्टिंग और किलिंग लिविंग बींग। किसी भी जीव को न चोट पहुंचानी है और न ही उसको मारना है। ही प्रीच दैट नो वन शुड हार्म एनी लिविंग क्रिएचर। किसी भी लिविंग क्रिएचर को हानि नहीं पहुंचानी है, नॉट इवन इंसेक्ट और प्लांट, चाहे वो कीट पतंगे या पौधे ही क्यों ना हो। ही सेड ऑल बीइंग्स लॉन्ग टू लिव। वो ये कहते थे कि सभी जो जीवित व्यक्ति हैं, जीवित चीजें हैं, वो लंबे समय तक जीना चाहती हैं। टू ऑल थिंग लाइफ इज डियर, और सभी को अपना जीवन जो है प्यारा होता है। तो गलती से भी जो है किसी भी जीव को सताना नहीं चाहिए। दूसरी शिक्षा जो उन्होंने दी वो ये थी, पीपल हु विश टू नो द ट्रूथ, जो व्यक्ति ज्ञान प्राप्त करना चाहते हैं, सच्चाई को जानना चाहते हैं, मस्ट लीव देयर होम, उनको अपने घर का त्याग कर देना चाहिए। महावीरा प्रीच टू लीव ए सिंपल लाइफ। महावीर ने किस चीज का उपदेश दिया कि व्यक्ति को जो है एक साधारण जीवन जीना चाहिए, बैगिंग फॉर फूड और भोजन की भिक्षा लेनी चाहिए। पीपल शुड नॉट एक्वायर प्रॉपर्टी, लोगों को जो है प्रॉपर्टी नहीं रखनी चाहिए। दे शुड गिव अप एवरीथिंग, उनको हर एक चीज का त्याग कर देना चाहिए, इंक्लूडिंग देयर क्लोथ, चाहे वो उनके वस्त्र ही क्यों ना हो। आपने देखा होगा कि जो जैन धर्म होता है, जैन धर्म के जो है दो ग्रुप होते हैं, दो संप्रदाय होते हैं, एक होता है आपका दिगंबर क्लाड और एक आपका होता है श्वेतांबर क्लाड। दिगंबर क्लाड वो होते हैं जो अपने वस्त्रों का भी त्याग कर देते हैं, यानी कि वो जो है कपड़े भी नहीं पहनते हैं, और उनके पैरों में भी आपको जो है किसी प्रकार का फुटवियर नहीं मिलेगा, यानी कि वो नंगे पैर चलते हैं, ताकि अगर कोई छोटा सा जीव भी उनके पैरों के नीचे आ जाए तो वो उनके जीवन को बचा सके। तो इस प्रकार से उनको हम कहते हैं दिगंबर जैन, यानी कि जो दिगंबर शाखा को मानते हैं। एक होते हैं श्वेतांबर। श्वेतांबर वो होते हैं जो श्वेत वस्त्र, व्हाइट क्लोथ को धारण करते हैं। तो जैन धर्म में जो है दो शाखाएं हैं, देयर आर टू ब्रांचेज इन दी जैन रिलीजन, दैट इज अवर दिगंबर क्लाड एंड दी श्वेतांबर क्लाड। थर्ड उनकी टीचिंग थी, ही टॉट पीपल टू बी एब्सोल्युटली ऑनेस्ट। व्यक्ति को पूर्ण रूप से जो है ईमानदार होना चाहिए, स्पेशली आस्क नॉट टू स्टील, और गलती से भी चोरी नहीं करनी चाहिए। पीपल शुड नॉट टेल ए लाई, लोगों को झूठ नहीं बोलना चाहिए।
ही ऑल्सो प्रीच टू ऑब्जर्व सेलिबेसी, और उन्होंने ये भी कहा कि अगर आपने सच्चाई को प्राप्त करना है, जीवन मृत्यु के चक्कर से बचना है, तो आपको अपने जीवन में सेलिबेसी ब्रह्मचार्य का पालन करना होगा, यानी कि आपको जो है पूरी उम्र जो है शादी नहीं करनी है, ब्रह्मचार्य का पालन करना है। महावीरा डिड नॉट एक्सेप्ट वैदिक सेक्रीफाइस, उन्होंने जो है वैदिक सेक्रीफाइस और रिचुअल को अडॉप्ट नहीं किया। ही ओपोज ऑल फॉर्म ऑफ रिलीजियस राइट्स एंड रिचुअल, जो धार्मिक रिचुअल्स थे उन सबका जो है उन्होंने ओपोजिशन किया। इसके अतिरिक्त महावीरा जो थे ऑल्सो बिलीव इन कर्मा, वो भी कर्म में विश्वास रखते थे, एंड मोक्षा लाइक दी उपनिषदिक थिंकर, और उपनिषदिक थिंकर जो मोक्ष प्राप्ति का मार्ग कहते थे, उन्होंने भी मोक्ष प्राप्ति के मार्ग के लिए जो है अच्छे कर्म करने की सजेशन दी। एक्चुअली लॉर्ड महावीरा गिव द प्रीच ऑफ द थ्री जेवल्स दैट इज नोन एज त्रिरत्ना, जिनको त्रिरत्न के नाम से भी हम जानते हैं। दीज आर अवर राइट नॉलेज, राइट बिलीव एंड राइट कंडक्ट और एक्शन, यानी कि राइट नॉलेज सच्चा ज्ञान होना चाहिए, सही ज्ञान होना चाहिए, राइट बिलीफ आपका विश्वास सही होना चाहिए, एंड राइट कंडक्ट और आपका आचरण शुद्ध होना चाहिए। सो दीज वर द डिफरेंट टीचिंग गिवन बाय द लॉर्ड महावीरा। नाउ संघा, बोथ महावीरा एंड बुद्धा फेल्ट दैट ओनली दोज हु लेफ्ट देयर होम्स कुड गेन ट्रू नॉलेज, यानी कि महात्मा बुद्ध और महावीर जैन दोनों ये मानते थे कि अगर आपने ज्ञान की प्राप्ति करनी है तो आपको अपने घर का त्याग कर देना चाहिए। दे अरेंज फॉर देम टू स्टे टुगेदर, और जो लोग घर का त्याग कर देते हैं उनको जो है इकट्ठा रहना चाहिए, और जब वो इकट्ठे रहते हैं तो उनको जो है संघा का नाम दिया गया, एन एसोसिएशन ऑफ दोज हु लेफ्ट देयर होम, यानी कि जो अपना घर छोड़कर जो है बुद्ध धर्म या जैन धर्म को अपना लेते थे और इकट्ठे रहते थे, उनको जो है संघा का नाम, संघ का नाम दिया गया। द रूल्स मेड फॉर द बुद्धिस्ट संघा वर रिटन डाउन इन अ बुक कॉल्ड द विनय पिटाका, जो संघ में जब आप संघ को ज्वाइन कर लेते थे तो आपको कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन को फॉलो करना होता था, तो वो रूल्स रेगुलेशन जो है विनय पिटाका नामक बुक में लिखे गए हैं। वो कैसे थे आपके, मैन एंड वीमेन हु ज्वाइन द संघा लेड सिंपल लाइफ्स, जो स्त्री या पुरुष संघ को ज्वाइन कर लेते हैं उनको जो है साधारण जीवन जीना होगा। दे मेडिटेटेड मोस्ट ऑफ द टाइम, ज्यादा समय के लिए उनको भगवान का स्मरण करना होगा, भगवान का ध्यान लगाना होगा, एंड वेंट टू विलेजेस टू बेग फॉर फूड, और भोजन की प्राप्ति के लिए उनको जो है भिक्षा लेकर आनी होगी। इसके अतिरिक्त जो आपके जो है अलग अलग जो संघ के जो लोग थे उनको जो है अगर आप संघ को ज्वाइन करना चाहते थे तो उनके लिए कुछ और भी रूल जो आपके जो हैं बनाए गए थे, जैसे कि अगर आप जो है ज्वाइन संघ को ज्वाइन कर लेते थे तो चिल्ड्रन के लिए क्या उन्होंने कहा, चिल्ड्रन हैड टू टेक परमिशन फ्रॉम देयर पेरेंट, अगर कोई बच्चे जो हैं संघ को ज्वाइन करना चाहते थे तो उनके माता पिता से उनको जो है परमिशन लेनी होती थी। स्लेव हैव टू टेक परमिशन फ्रॉम देयर मास्टर, और जो दास होते थे उनको अपने मालिकों से जो है संघ को ज्वाइन करने की परमिशन लेनी होती थी। दोज हु आर सर्विंग द किंग, जो राजा की सेवा करते थे हैड टू टेक परमिशन ऑफ द किंग, उनको राजा से परमिशन लेनी होती थी। डिबेटर्स हैव टू टेक परमिशन फ्रॉम द क्रेडिटर्स, और जो कर्ज में डूबे हुए होते थे उनको जो है अपने कर्जदाताओं से जो है संघ को ज्वाइन करने की परमिशन लेनी होती थी। Women of course had to take permission to their husband, और women's को जो है अपने husband से जो है permission लेनी होती थी। तो इस प्रकार से जो है अलग अलग point of view से जो है उनको permissions लेनी होती थी, तभी वो संघ को जो है join कर सकते थे। Those who joined sangha included Brahmins, अक्षत्रिय, merchants, laborer, barber, courtesans and slave, यानी कि जो संघ को ज्वाइन कर सकते थे उनमें ब्राह्मण, अक्षत्रिय, मर्चेंट व्यापारी, लेबरर मजदूरी करने वाले, बारबर नाई का काम करने वाले, कोर्टियर जो राजा के पास कोर्ट में काम करते थे, एंड स्लेव और जो दास, वो सभी जो है संघ को ज्वाइन कर सकते थे। मोनेस्ट्री,
Both Jaina and Buddhist monk went from place to place throughout the year, except in rainy season, when it was difficult to travel. यानी कि जो बुद्ध धर्म के जो लोग थे और जैन धर्म के जो लोग थे, वो लोगों को शिक्षित करने के लिए, धार्मिक उपदेश देने के लिए एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाते थे केवल रेनी सीजन को छोड़कर. As time went on, many of the monks and nuns felt that need of for more permanent shelter. तो रेनी सीजन में उनको जो है शेल्टर चाहिए होते थे, आश्रय चाहिए होता था जहाँ पे वो रह सकें. तो ज़्यादातर जो monk और nuns थे, भिक्षु और भिक्षुणियाँ जो थी, उनको जो है permanent shelter चाहिए था. So monasteries were built. तो उनके लिए जो है monastery बनाई गई. They were also known as vihara. इन monastery को विहार के नाम से भी जानते हैं. The earliest viharas were made of wood and then brick. Starting के जो विहार बनाए गए वो लकड़ियों से बनाए गए, उसके बाद जो है ईंटों से भी आपके विहार बनाए गए. Some even stayed in caves. और कुछ जो है जो monk और nun थे वो caves में भी रहते थे, that were dug out in the hills, जो पहाड़ियों को काट कर बनाई गई थी. The land on which viharas were built were donated by rich merchants or king. जो जहाँ पे आपके विहार बनाए जाते थे, मोनेस्ट्री बनाई जाती थी, वो बड़े व्यापारियों के द्वारा या राजाओं के द्वारा दान दिए जाते थे. द लोकल पीपल केम विद गिफ्ट ऑफ फूड, क्लोथिंग एंड मेडिसिन फॉर द मॉन्क एंड नन. और जो लोकल पीपल होते थे, यानी कि वहाँ के जो निवासी होते थे, वो क्या करते थे, वो जो है इन मॉन्क्स और नन के लिए जो है भोजन, कपड़े और दवाइयाँ लेकर जो है आते थे. So these are the religion that emerged about 2500 ago. Now, when these religion occur, like the Buddhism, Jainism and Upanishad, Brahmins also introduced the ashram system. Ashram means here not to live in the forest. Ashram means here the stages of life. Yani ki jeevan ko unhone jo hai char stages mein aapka divide kiya. सबसे पहली जो आपकी स्टेज है, दैट इज दी ब्रह्मचर्या. सेकंड इज गृहस्थ. थर्ड इज वानप्रस्था. एंड फोर इज सन्यासा और सन्यासी. सबसे पहली जो आपकी स्टेज है, दैट इज दी ब्रह्मचर्या. ब्राह्मण, अक्षत्रिय एंड वैश्य. मैन वर एक्सपेक्टेड टू लीड सिंपल लाइफ्स एंड स्टडी दी वेदास ड्यूरिंग दी अर्ली ईयर ऑफ देयर लाइफ. यानी कि जब जीवन का प्रारंभिक टाइम होता था, यानी कि एक साल से लेकर 25 साल तक, फ्रॉम वन ईयर टू 25 ईयर, ये जो एज होती थी, दैट इज दी एज ऑफ दी ब्रह्मचर्या. ये ब्रह्मचर्या की एज होती थी. इस दौरान जो है सभी बच्चों को जो है या व्यक्तियों को जो है शिक्षा ग्रहण करना, वेदों को पढ़ना, ज्ञान प्राप्ति करना उनका मुख्य उद्देश्य होता था. दूसरी स्टेज आपकी होती थी गृहस्थ, यानी कि गृह प्रवेश. Then they had to marry and live as householder. तब उनकी जो है 25 to 50 ईयर, ये जो एज होती थी वो गृहस्थ जीवन होता था, यानी कि उनकी मैरिज का टाइम ये होता था. 25 साल के बाद उनकी शादी कर दी जाती थी और वो जो है घरेलू जीवन जो है व्यतीत करते थे. थर्ड स्टेज थी आपकी वानप्रस्था, 51 to 75. जो 51 to 75 है उसमें उनको क्या करना होता था, they have to live in forest एंड मेडिटेट. उनको जो है जंगलों में रहना होता था और मेडिटेशन करनी होती थी. और फोर्थ स्टेज थी आपकी सन्यासी, 76 to 100. ये जो आपका जीवन था, ये जो है फाइनली दे हैड टू गिव अप एवरीथिंग. उनको सारी चीजों का त्याग कर देना होता था एंड बिकम सन्यासी, और उनको सन्यासी बनना होता था. सो दीज फोर आश्रम सिस्टम हैज बीन इंट्रोड्यूस बाई दी ब्राह्मण्स एट दैट टाइम. सो डियर स्टूडेंट, दिस इज अवर चैप्टर. Thank you. Have a nice day. God bless you all the time.